राजलदेश्वर में रेलवे स्टेशन के पास स्थित विद्युत विभाग में कनिष्ठ अभियंता शहरी भवन का एक हिस्सा बारिश के चलते करीब 1 बजे अचानक गिर गया। गनीमत रही कि कोई जनहानि नहीं हुई, नहीं तो बहुत बड़ा हादसा हो सकता था। जिस समय भवन का एक हिस्सा गिरा था उस समय कनिष्ठ अभियंता सहित 6 कर्मचारी भवन के अंदर मौजूद थे। जैसे ही भवन का हिस्सा गिरा तो वहां पर मौजूद लोगों में अफरा तफरी मच गई। बड़ी मुश्किल से लोगों को बाहर निकाला गया। सभी में डर का माहौल था, तो बाहर जाने के आने से डर लग रहा था। उनको कहीं बाकी का हिस्सा भी नहीं गिर जाए इसका डर था। सूचना मिलते ही रतनगढ़ उपखंड अधिकारी मिथिलेश कुमार, राजलदेश्वर तहसील जितेंद्र सिंह, रतनगढ़ पुलिस उपाधीक्षक अनिल कुमार ने मौके पर पहुंचकर निरीक्षण किया तथा कर्मचारियों से हालचाल व जानकारी ली। EN पंकज कुमार ने बताया कि अचानक जोर से धमाका हुआ तो बाहर निकलकर देखा तो कनिष्ठ अभियंता भवन का एक हिस्सा पूरी तरह से गिर गया था तथा अंदर कनिष्ठ अभियंता सहित 6 कर्मचारी फंसे हुए थे। उनको धीरे धीरे बाहर निकाला गया। गनीमत रही कि कोई जनहानि नहीं हुई, क्योंकि जिस तरह से भवन का अचानक हिस्सा गिरा था तो हम सबके अंदर डर पैदा हो गया था, कहीं कोई अंदर नहीं दब गया हो। बारिश के चलते कोई उपभोक्ता वहां पर नहीं था, नहीं तो वहां पर ज़्यादातर उपभोक्ता भी बैठे रहते हैं। वही SDM मिथिलेश कुमार ने कहा कि जैसा कि बताया यह भवन बहुत ही पुराना था, लेकिन गिरने की कगार पर नहीं था, फिर गिर गया। गनीमत रही कि कोई जनहानि नहीं हुई। उन्होंने ग्रामीणों से अपील की है कि जो भवन जर्जर स्थिति में है उस भवन में ना बैठें तथा उससे काफ़ी दूरी बनाए रखें तथा भवन व मकानों की छतों पर पानी इकट्ठा ना होने दें। मौसम विभाग के द्वारा 3 अगस्त तक भारी बारिश की चेतावनी दी गई है, तो सभी अत्यधिक आवश्यकता पड़ने पर ही घर से बाहर निकलें तथा सावधानी बरतें। दिन में करीबन 1 बजे अचानक से मैं अपने ऑफिस में बैठा हुआ था और मेरे पास एक कर्मचारी भागते हुए आया। एक दड़दड़ाहट की साउंड आई कि साहब अपना कनिष्ठ अभियंता कार्यालय गिर गया और अंदर लोग हैं। तो हम भागते हुए आए, सब जने ऑफिस में से निकलकर देखा तो कनिष्ठ अभियंता कार्यालय का सामने का जो पोर्शन था, एक कमरा, वो पूरा गिर गया, भड़बड़ा के गिरा हुआ था, धुआं सा उठ रहा था। हमने आवाज़ लगाई तो अंदर पता चला लोग हैं, सुरक्षित हैं। तो हमने उनको बाहर आने के लिए कहा। वो डर रहे थे, उनको हिम्मत बंधाई तो वो निकले। हमें डर था कि कहीं अगल बगल से जो ट्रेन वगैरह गुजरती है तो उसके वाइब्रेशन से वो बाकी का पोर्शन भी गिर न जाए। वो लोग निकल गए। करीबन 6 कर्मचारी और एक जो नए ज्वाइनिंग हमारे कनिष्ठ अभियंता थे वो सब उसके अंदर थे, घबराए हुए थे। उनको बिठाया हम लोगों ने। ये कमरा जो भवन है ये बेसिकली हमारे करीबन 50 वर्षों से पूर्व का बना हुआ है। पहले यहाँ पे पावर हाउस चलता था, ऑफिस चलता था। JN यहाँ पे रहते थे, उनके रहने के निवास के रूप में था। बाद में इसको JN कार्यालय के रूप में यूज़ करने जाने लगा। 98 में जब सहायक अभियंता कार्यालय बना तो उस वक्त सहायक अभियंता का नया ऑफिस और एक स्टोर का कमरा बना। इन जो पहले वाले कमरे थे इनको JN ऑफिस के रूप में यूज़ किया जाता रहा। अब ये काफ़ी पुराने हो चुके हैं। दिखने में ऐसा नहीं लग रहा था कि इसकी कोई संभावना, बाकी कुछ भवन थे जो ऐसा लग रहा था गिरने लायक हैं, तो उनकी हमने रिपोर्ट करी थी और वो समय आने पे जब हमें ऐसा लगा कि खतरनाक है तो हमने खुद ने गिरा भी दी। लेकिन ये भवन ऐसा दिखने में बिल्कुल नहीं लग रहा था, लेकिन अब हो गया। यहाँ पे ये ज़रूर है कि पुरानी भवन है, बगल से रेलवे लाइन जाती है तो वाइब्रेशन होता रहता है। अब हम अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं कि इसका कोई अल्टरनेटिव। सर, ये जो कार्यालय है अभी ये क्या है, कंजस्टेड एरिया में आ गया है, तो इसके बारे में आपने विभाग को अवगत नहीं कराया इसको शिफ्ट करने के लिए? हम तंग गलियों से होकर यहाँ आना पड़ता है। ये स्थिति है और अब इस स्थिति को और पुरानी बिल्डिंगों को देखते हुए मैं अभी पत्र लिखा हूँ और श्रीमान अधिशासी अभियंता के माध्यम से हम विभाग को अवगत कराएंगे कि हमारे पास हाईवे के ऊपर जो नया बना हुआ सब स्टेशन है उसमें काफ़ी जगह उपलब्ध है और हम अगर हो सके तो एक कनिष्ठ अभियंता कार्यालय वहाँ शिफ्ट कर ले, जिससे किसी तरह की जो भविष्य में हादसा होने की संभावना है उससे बचा जाए। थैंक यू। आज सुबह ये JN ऑफिस का बरामदा गिरा है राजलदेश्वर में, तो ये गनीमत रही कि किसी प्रकार के कोई नुकसान नहीं हुआ जान माल का। तो सभी से संदेश यही है कि बारिश का मौसम है, घर पे रहें और सावधानी रखें। जो बारिश की है, छतों की सफाई के लिए पहले से ही मैसेज कराया हुआ था तो सबने कर भी ली होगी। बारिश का पानी छत पर नहीं इकट्ठा होने दें और जिला कलेक्टर साहब और राज्य सरकार के निर्देशानुसार बिल्डिंगों जो जर्जर हैं उनका सर्वे करवा रहे हैं। स्कूलों